अस्सलाम वालेकुम। गौरी टाउन में बहुत ज़्यादा पानी आया हुआ है। ये सामने नियाज़ अब्बासी साहब का घर है और वो सामने उमैर अब्बासी साहब का घर है। और ये पिछले 6 सालों से बड़ा ज़बरदस्त कोशिश कर रहे हैं कि पानी को रोका जा सके। नाले में से पानी नहीं गुज़रता, सारा पानी इधर हमारी तरफ ही आ रहा है। तो गाड़ियाँ बिल्कुल बाहर नहीं निकल रही है इस वक्त। तो कमेटी वाले भी बड़ी कोशिश बेचारे कर रहे हैं पिछले 6 सालों से, लेकिन अभी तक पानी का अरेंजमेंट नहीं हो रहा। तो गौरी टाउन के रिहायशियों के लिए बड़ा मसला है। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। अब गेट से बाहर निकलना, किसी भी गाड़ी का बाहर निकलना नामुमकिन है, इतना ज़्यादा पानी है। अगर नाले की सफाई हो जाती तो फिर हो सकता पानी की मिकदार गौरी टाउन के फ्रंट से कम हो जाता या अंदर कम आता, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा पानी है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।